दोस्तों, क्या आपको गले में खराश है, टॉन्सिलाइटिस है, गले में दर्द होता है, ड्राई कॉफ है, तो आपको एक छोटा-सा नुस्खा दूँगा जो नेचर की तरफ से है। 2 चीज़ की सेवन करनी है, एक का नाम है हनी, शहद और दूसरा हो गया नींबू। तो कैसे करना है, आप पहले 1 कप पानी गरम कीजिए, 1 चम्मच डाल दीजिए नींबू की जूस, उसमें 1 चम्मच शहद डालिए और इसको धीरे-धीरे हिलाइए जब तक वो हनी गल ना जाए और फिर इसको सिप लेके लीजिए, आपकी थ्रोट में बहुत आराम मिलेगा। इसमें एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी दोनों क्वालिटी होती है हनी में और ये लेमन में विटामिन सी होती है जो आपके गले को स्मूथ रखने में मदद करता है। तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए, इट वर्क्स वंडरफुली।